समर सीजन में घर को कूल रखने के लिए एक रिलायबल सीलिंग फैन बहुत जरूरी है। हैवेल्स फेस्टिवा 1200 फैन अपने ओशन ब्लू कलर और प्रीमियम डिजाइन से आपके इंटीरियर को एनहांस करता है। इसकी पावरफुल परफॉर्मेंस और हाई स्पीड आपको अल्टीमेट कंफर्ट देती है। फीचर्स की बात करने से पहले अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। डेकोरेटिव डिजाइन एंड डस्ट रेजिस्टेंस। इस सीलिंग फैन के ब्लेड्स और कैनोपी पर एलिगेंट डेकोरेटिव रिम्स डिजाइन किए गए हैं जो इसे एक बेहद स्टाइलिश और मॉडर्न लुक देते हैं। इसके अलावा ये इक्विपमेंट एडवांस्ड डस्ट रेजिस्टेंट टेक्नोलॉजी के साथ आता है। इसका सीधा मतलब है कि ब्लेड्स पर धूल और गंदगी बहुत कम जमा होती है, जिससे आपकी रेगुलर क्लीनिंग का एफर्ट बचता है। ये यूनिक कॉम्बिनेशन आपके फैन को लंबे समय तक क्लीन और बेहतरीन कंडीशन में मेंटेन रखने में मदद करता है। मेटालिक फिनिश एंड प्रीमियम मोटर लुक। इस फैन में प्रीमियम मेटालिक पेंट फिनिश का शानदार यूज किया गया है जो लंबे समय तक चलने वाली एक बेहतरीन शाइन देता है। इसके मोटर हिस्से पर एक स्पेशल डेकोरेटिव रिंग भी मौजूद है जो इसके एक्सोटिक और रिच लुक को फर्दर एनहांस करती है। ये हाई क्वालिटी पेंट और मॉडर्न स्टाइलिंग आपके बेडरूम, डाइनिंग रूम या लिविंग रूम के डेकोर के साथ परफेक्टली ब्लेंड हो जाती है, जिससे घर का एस्थेटिक और भी आकर्षक लगता है। सुपीरियर एयर डिलीवरी एंड ऑप्टिमल साइजिंग। इसका हाईली एफिशिएंट मोटर सुपीरियर एयर डिलीवरी इंश्योर करता है, जिससे कमरे के हर कोने में बेहतरीन एयर फ्लो पहुंचता है। 1200 स्वीप साइज डायमेंशंस के अनुसार ये 65 से 100 स्क्वायर फीट के रूम एरिया के लिए बिल्कुल आइडियल चॉइस है। लो वोल्टेज की कंडीशन में भी इसकी स्पीड और ओवरऑल परफॉर्मेंस शानदार रहती है, जिससे आपको बिना किसी प्रॉब्लम के लगातार बेहतरीन कूलिंग और 24/7 कंफर्ट का शानदार एक्सपीरियंस मिलता है। अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें। थैंक यू।